एक गांव में बकरी, गाय और बंदर एक साथ स्कूल जाते थे। बकरी हमेशा मेहनत से पढ़ाई करती और सवालात को अच्छी तरह समझकर हल करती। गाय भी ध्यान से नोटिस लेती और सबक याद करती। बंदर हमेशा हंसी मजाक में मगन रहता और पढ़ाई में कम ध्यान देता था। एक दिन स्कूल में इम्तिहान आया। बकरी ने अपनी मेहनत का फल पाया और सबसे ज्यादा नंबर हासिल किए। गाय ने भी अच्छे नंबर लिए क्योंकि वो सुकून से इम्तिहान देती थी। बंदर को मजाक करने की वजह से कम नंबर मिले और इसने सीखा कि मेहनत और संजीदगी से पढ़ाई करनी चाहिए ताकि कामयाबी हासिल हो। बंदर रोने लगा क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।